कभी भी घर में मर्दों से रसोई का चूल्हा मत जलवाना। पति के हाथ की बनाई गई चाय तुम्हें अमृत का काम नहीं करेगी, पॉइजन का काम करेगी, जहर का काम करेगी। इससे आपके पुण्य क्षीण होंगे। पूर्णिमा जैसे व्रतों का सुपड़ा साफ हो जाएगा, आपके पुण्य क्षीण हो जाएंगे। इससे हमने ग्रंथों में पढ़ा है, बनावटी बात तो बोलना ही नहीं है बिल्कुल भी। मैं तारी रूप आई